दोस्तों, अगर आप भी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हो रखे हो तो मैं बताऊंगी आज बहुत ही बढ़िया सा रामबाण उपाय, जिसके लिए आपको चाहिए एक शहद और अदरक का टुकड़ा, और इसमें क्रश करेंगे इस प्लेट के ऊपर। ठीक है, जैसे मैंने ये किया है, किस तरीके से किया है वो आपको दिखाती हूँ। ऐसे पकड़ेंगे इस टुकड़े को और इस तरीके से अब ये देखो फ्रेंड, मैंने इस तरह से क्रश कर लिया है उसको, अदरक को। अब एक छलनी लेंगे, छलनी में डाल लेंगे ये क्रश किया हुआ, हाथ से पूरा डाल लेंगे अच्छे तरीके से। ये देखो डाल लिया। अब क्या करूँगी मैं, अंगूठे के सहायता से दबा के इसका जूस निकाल दूंगी नीचे। ये देखो, देख पा रहे हो आप, जूस निकल रहा है ना इसी प्लेट के अंदर। इसको दबा दबा के अच्छी तरीके से, ये देखिए निचोड़ के मैंने पूरा जूस इसका निकाल लिया है। अब क्या करना है आपको, इस जूस को लेना है एक चम्मच के अंदर, डाल लिया। इसमें मिलाना है जी शहद। ये देखिए शहद मिला दिया है मैंने, ये हो गई है दवाई रेडी। अगर आप भी खांसी से बहुत ज़्यादा परेशान हो तो इस दवाई को बना के पी के देखिएगा। आपको 2 बार पीते ही तुरंत इलाज मिलेगा। 2 बार पीते ही आपको खांसी में राहत मिल जाएगी। तो वीडियो पसंद आई होगी, लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर देना। बाय बाय। Can anybody out there hear me?